Okay, so let's start. Hello everyone and welcome back to another season of the Through the Lens of Civil Engineers, and myself Rashi Malik is going to be the host of today's session. And today we have Shariku Mahmood from Bihar, who completed his bachelor's degree in 2013. Now he has more than 9 years of experience in construction field. Earlier in his career, he was working with Build Hawk Construction Company as a site engineer. Then he started his own construction work, but due to lack of different project strategies, he didn't get up to the mark. Then he came to know about Pro Trainee, that provides different courses, especially 5-in-1. This was wow for the people like him who want their own construction work and company. The courses shaped him into various aspects, from survey to excavation, and then all the estimation, BOQ and all. So we are really privileged to have you on board. Apart from that, would you like to add something in it? Hello. Would you like to add something in this? It's okay. Now you have to start the session. Now I'm ready. The third session is already started. Okay. Initially, my background is already you earlier stated all the things. I have done BTech in civil engineering 2013, and then initially I start working in Build Hawk. Then more than 1.5 years I worked there, and then I went to Mumbai, and their brothers engineering company I have worked as a site engineer more than 3 years. And then due to pandemic I have to come back to my native land, my birthplace, you can say, a birth Okay. city, that is Jahanabad. Then after pandemic, I realized that I work there day and night, because the civil engineer have to work day and night. If the casting, if the roof's casting will happen, then you have to give all the time at the site. So I thought, and one more my friend, we have discussed a long time, and then we start our own work of construction, little small type of company we have started with the small number of manpower, and now the God grace and our working hard style will now grooming our company day by day. Initially now we are working on 4 projects, तो अभी हम लोग 4 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो हम लोग काम कर रहे हैं. तो ये काफी अच्छा एक फील्ड है, और सबसे बड़ी बात है कि जब पेंडेमिक था, पेंडेमिक के बाद मैं ऐसे ही कहीं वेबसाइट पे देख रहा था, तो वो प्रो ट्रेनी का मुझे एक एड सा दिखा, शायद इंस्टाग्राम पे, ठीक है. तो उस पे मैंने देखा कि ठीक है, हम लोग को इनिशियल चैलेंज ये था कि कौन सा जो काम है, किस तरह, किस ढंग से, कितना टाइम लगेगा और कितना जल्दी इसको करना है, कितना टाइम लगेगा, इसमें हम लोग पिछड़ रहे थे. क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग एक, मतलब ऐसा नहीं है कि काम स्टार्ट होते ये काम इतना पीछे, ये काम इतना आगे. तो सबसे बड़ा चैलेंजेस होता है कि कोई भी प्रोजेक्ट को आप टाइम पे ही फिनिश कर दें. तो वो मुझे पता चला एमएसपी का कोर्स था, शायद आपको भी याद होगा. तो एमएसपी का कोर्स था प्रो ट्रेनिंग का. तो वो मुझे लगा, मेरे फ्रेंड ने कहा कि हम लोगों को करना चाहिए, क्योंकि एमएसपी जो है वो बताता है कि सब लिंकअप, कौन सा काम किस साथ, किसके साथ लिंकअप है, वो क्लियर करेगा. तो उसमें हम लोगों के अंशित सर थे, मिले, काफी जबरदस्त उन्होंने बताया. और उसके बाद से, वो जानने के बाद आप बिलीव नहीं करोगे, बहुत ही अच्छा बूम हुआ हमारा प्रोजेक्ट. जितना भी प्रोजेक्ट है वो काफी लिंकअप हुआ एक दूसरे से, काम कौन काम कितना लगता था, कितना टाइम लगेगा, वो एग्जैक्टली हम लोगों को पता नहीं था, क्योंकि हम लोगों के पास एक्सपीरियंस था साइट इंजीनियर का, तो वो नहीं चल पा रहा था उतना फास्ट, हम लोग नहीं कर पा रहे थे. उसके बाद वो काफी जबरदस्त रहा वो सेशन, और सर जो हमारे जो इंस्ट्रक्टर थे, इतना जबरदस्त तरीके से उन्होंने
हम लोगों को टीच किया कि वो मतलब आज तक मैं नहीं भूलता हूँ। मैं तो हमेशा पूछता रहता हूँ प्रो ट्रेनिंग वालों से कि अंशित सर का कोई कोर्स और है तो बताओ। उसके बाद वो सही था। उसके बाद एक और चैलेंजेस, मेजर चैलेंजेस आ रहे थे कि अब सबसे बड़ा चैलेंजेस था कि किसी भी काम का एक रेट एनालिसिस करना। तो रेट एनालिसिस करके यहाँ जो लोकली ऐसे भी सबको कितना कितना काम का कितना पैसा मुझे मिलना चाहिए, या पार्टी से किस चीज का काम का पैसा हमको लेना है या नहीं लेना, वो बहुत कुछ था, नॉर्म्स था। एक जो जनरल काम एक ओवरव्यू के हिसाब से आदमी कर लेता था। लेकिन इसी बीच फिर प्रो ट्रेनिंग ने इस साल अभी दो एक महीना हुआ है, 1 महीने का कोर्स था 5 in 1 वाला, वो लिया। वो अनुदेश सर ने इतना अच्छा बताया कि वो और जबरदस्त। उन्होंने उसमें मैंने उनको बताया था कि सर मेरा अपना काम है सर, तो मुझे बहुत जरूरत है रेट एनालिसिस और एस्टिमेशन तो काफी जरूरत है, और आप यकीन नहीं करोगे कि और वो बहुत अच्छा हो गया। अब सारे प्रोजेक्ट, 4 प्रोजेक्ट मेरे चल रहे हैं, सबको मैंने एकदम एक्सेल पे उसको मैंने बना रखा है, और सबको कितना रेट लगेगा क्या। पार्टीज भी खुश है क्योंकि आप जो पार्टी को काम दे रहे हो उसको पता होना चाहिए कि इस काम का पैसा नहीं लगेगा, और उसका भी ऐड हो जाता है, तो वो उसको समझ में नहीं आता। और प्लस फिर आपका सबसे बड़ी बात है इसमें आपका फेथ। पार्टी अगर आपका आप फेथ जीत गए अगर किसी भी पार्टी का, तो आप एक अच्छे कंस्ट्रक्टर बन के उभरोगे, एक अच्छे डेवलपर बन के उभरोगे। तो यही था, ये है ये ओवरव्यू मेरा। Okay, that's great, sir. So, I wanted to ask, ki how you started your journey? Yes, I just said that I started my journey. Initially, I have done the BTech from Magadha University, Bodh Gaya. Then, initially, I worked in Patna more than 1 years only. Then, my two friends are working in was working on Mumbai. Then I went there and worked more than 3 years as a site engineer. But the challenges is that you have to be very up to the mark on every work. अगर आप साइट इंजीनियर पर काम कर रहे तो वो वहां मैंने काम किया। उसके बाद पेंडेमिक था, तो पेंडेमिक में मैं यहाँ आया, तो फिर मैं अपना फिर हम लोगों ने एक डिस्कशन किया और फिर हम लोगों ने अपना काम स्टार्ट कर दिया कंस्ट्रक्शन का। ये है हमारी जर्नी छोटी सी। ओके दैट्स ग्रेट सर. सो आई वांटेड टू आस्क यू हाउ यू लैंड अप इन दिस फील्ड और व्हाट मेड यू डिसाइड टू बिकम दिस. दिस वाज अ पर्सनल चॉइस और योर यू वर इन्फ्लुएंस्ड बाय योर फ्रेंड्स एंड फैमिली. Not really. This is my personal choice, you can say. Or I am influenced by the वहाँ जो मुंबई में था, तो वहाँ मैंने देखा कि एक हमारे जो कॉन्ट्रैक्टर थे वो भी इसी तरह से उन्होंने अपनी कहानी बताते थे। कभी कभी लीजर में रहते थे तो वो बताते थे कि हम लोगों ने कैसे इनिशियली स्टार्ट किया काम को। तो दैट टाइम आई थॉट कि ऐसा है कि जब मैं इतना मतलब वर्क करता हूँ इतना ज्यादा, हम लोग 3 लोग थे, 3 दोस्त, 3 फ्रेंड्स ऑफ अस विल वर्किंग डे एंड नाइट, व्हाई डोंट वी स्टार्ट आवर ओन वर्क। क्यों ना अपना काम स्टार्ट करें, जब सारा सारा नॉन्स जान रहा हूँ, सारा मेहनत कर रहा हूँ, तो क्यों ना अपना ही काम स्टार्ट किया जाए। तो और वो एक मौका बाय बाय द ग्रेस ऑफ गॉड ये कह लीजिए कि पेंडेमिक एक अच्छाई के लिए हुआ। पेंडेमिक आया तो उस वक्त सारे आप तो जान ही रहे हैं कि लॉकडाउन था। तो फिर लॉकडाउन के बाद फिर हम लोगों ने अपना यहाँ इनिशियल स्टार्टअप किया, और फिर धीरे धीरे प्रोजेक्ट मिला। तो काम तो वी ऑल नो दैट कंस्ट्रक्शन वर्क, सो वी विल डू वेरी वेल। बट ऐसा है कि वो काम को सही ढंग से करना, सही टाइम पे करना, ये मुझे प्रो ट्रेनिंग ने अच्छे से, 2 कोर्स मैंने किया और वो काफी जबरदस्त रहा मेरे लिए। इसलिए थैंक्स टू प्रो ट्रेनिंग, थैंक्स टू आवर इंस्ट्रक्टर अंशित सर, थैंक्स टू अनुदेश सर, थैंक्स टू यू ऑल गाइस हु मेड दिस पॉसिबल। आई एम वेरी लकी टू हैव यू पीपल, बिकॉज विदाउट प्रो ट्रेनिंग वी विल नॉट एबल टू लॉन्च आवर ऑल दी कंपनीज वेरी वेल। मतलब वो एक लिंकअप नहीं हो रहा था ना कि काम किस तरह से अब प्रोफेशनल टाइप का हो रहा है। प्रोफेशनल सर को मैंने बताया था, अनुदेश सर को, तो वो बोल रहे थे कि अरे यार तुमको तो बहुत ज्यादा जरूरत है इसकी,
और वो मैंने मेहनत करके सारा मतलब वो, फिर उसके बाद मैंने एक्सेल शीट सीखी। एक्सेल शीट में किस तरह से सारे एस्टिमेशन को करना है, रेट एनालिसिस, तो वो रेट एनालिसिस फिर सीखी, तो वो सब काम आता गया। और आज देखिए अल्हम्दुलिल्ला बहुत अच्छा है बाय द ग्रेस ऑफ गॉड, काफी अच्छा। तो ये है मतलब इन्फ्लुएंस के, ये खुद से भी या फिर आप जहाँ काम करते हो वहां के लोगों से भी कुछ इन्फ्लुएंस लेके, कि मैं ही उस काम का मालिक, मैं ही उस काम का नौकर टाइप का हो गया ना। आई एम द ओनर, आई एम द सर्वेंट, आई एम द लेबर, आई एम द मैसन, इस तरह से। तो एक अच्छा एनवायरमेंट है, कभी मैं अगर प्रोटोनिंग को जरूरत रहेगा तो वो मैं बना वीडियो भी बना के दे सकता हूँ, कि मेरा जो एनवायरमेंट बनाया हुआ है, जो अपने ले वर्कर्स के बीच, वो भी काफी जबरदस्त है। एक फैमिली टाइप की छोटी सी है कंपनी, तो वो थैंक्स टू प्रो ट्रेनिंग। दैट्स ग्रेट सर, लाइक प्रो ट्रेनिंग चेंज योर होल लाइफ, लाइक टू कोर्सेज यू डिड एंड इट चेंज योर होल लाइफ. यस यस ओके, सो व्हाट डू यू थिंक इज द फ्यूचर मार्केट ऑफ द सिविल इंजीनियरिंग? फ्यूचर मार्केट ऑफ सिविल इंजीनियर इज क्वाइट वेल, बिकॉज यू ऑल नो दैट एवरी ईयर 25% ऑफ ग्रोथ इन द सिविल इंजीनियरिंग मार्केट। यू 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 हैव टू नो, या एवरी वन शुड नो, बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर का डिमांड इतना ज्यादा है डे बाई डे। इस वजह से ये फ्यूचर मार्केट तो काफी जबरदस्त है। और मैं अभी जो जो लोग मतलब जो यूथ्स अभी जो बेटिक कर रहे हैं, मैं उनको भी सलाह दूंगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे अच्छे से काम सीख लें। शुरू में इनिशियली काम सीखना बहुत जरूरी है, काम सीख लें पूरा कंस्ट्रक्शन को। एज अ साइट इंजीनियर अगर आपका होता तो ये मत सोचे कि सनलाइट बहुत है, एनवायरमेंट के चैलेंजेस आएंगे, ये स्टार्टिंग में चैलेंजेस हैं। तो ये सब करके, और ये फ्यूचर काफी अच्छा है अपना सिविल इंजीनियरिंग का, क्योंकि हर साल 25% ग्रोथ समझ रहे हैं आप, काफी जबरदस्त है। 25% एवरी ईयर, द डिमांड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इज क्वाइट हाई। यस सर, लाइक एवरी टाइम इट्स लाइक चेंजिंग, यार डिमांड बढ़ ही रहा है और पहले से बहुत सारी चीजें चेंज ही हो रही हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंजेस ही आ रहे हैं तो पहले से बहुत आप बेटर हो सिंपल रहा है. एग्जांपल लो कि सबसे पहले जो भी किसी भी इंसान के बेसिक नीड्स है, रोटी कपड़ा मकान, तो रोटी कपड़ा जब हो जाता है तो मकान पे ही ध्यान देता है। एक मैं छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, तो मकान मतलब अब किसी भी कंपनी पहले किसी के किराए में थी, उसका थोड़ा सा उसका बूम हुआ, उस चलने लगा, तो वो सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर को ढूंढेगा, कॉन्ट्रैक्टर को ढूंढेगा कि मुझे एक बड़ी बिल्डिंग बना के दे, वहां मैं सेटअप करूँ। तो ये काफी अच्छा फ्यूचर है। ओके, या सर वो तो है ही, क्योंकि रोटी कपड़ा के बाद मकान ही आता है जो सबको चाहिए रहने के लिए. तो या ओके, सो लाइक कैन यू टेल अस अबाउट व्हाट चैलेंजेस यू फेस्ड इन योर इनिशियल इयर्स? सॉरी, व्हाट योर वॉइस इज चैलेंज, ब्रेकिंग। ओके आई एम सेइंग व्हाट चैलेंजेस यू फेस्ड इन योर इनिशियल इयर्स? इनिशियल इयर्स में ये था कि पहले, अब स्टार्टिंग से मैं बताऊं तो एक स्टूडेंट को क्या है, एक कंफर्ट जोन रहता है कि बस कॉलेज जाना है, पढ़ाई करना है, एग्जाम देना है फिर से, तो ये कंफर्ट जोन था। उसके बाद फिर आप जैसे ही आप साइट पे जाते हो तो आपको समझ में आता है कि आप एक शुरू में स्टार्टिंग में आपको एज ए सुपरवाइजर भी काम करना पड़ता है, कि क्योंकि जो एक्सपीरियंस्ड इंजीनियर्स रहते हैं वो आपको काम करवाते हैं ज्यादा एज ए सुपरवाइजर। तो वो चैलेंजेस था इनिशियली। उसके बाद फिर थोड़ा सा हेल्दी और सेफ्टी हजार्ड्स ये सब देखना पड़ता था, वो है। फिर इनिशियली आपको वो जो किसी भी काम को करना, कंप्लायंस रेगुलर बेसिस पे कंप्लीशन सबसे बड़ा बात है ये, कि आपको अगर काम मिला कोई भी एक प्रोजेक्ट का, कोई भी एक इनिशियल स्टेज मिला, मान लो कि ये आपको ये ग्रिड बीम है, उसको आपको आज का आज कराना है, तो वो कराना ही कराना है। ये सबसे अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट थिंग हो जाता है कि आपको टाइम जो है टाइम पे उस वर्क को कंप्लीट करा देना। तो ये चैलेंजेस था, क्योंकि कंफर्ट जोन से इंसान निकला था, तो इनिशियली यही हुआ। उसके बाद धीरे धीरे मतलब मैं यूथ को ये बोलना चाहूंगा कि अगर आपके अंदर क्यूरियोसिटी है जानने की तो वो काफी बेटर रहेगा। अगर आपके अंदर किसी भी काम का जल्दी हो जाना है
मतलब एक तरह से अर्जेंसी है तो वो खत्म कर दो सबसे पहले। अर्जेंसी मतलब कि यहाँ गए और फिर तुरंत फौरन फिर जा हो गया ऐसा नहीं चलेगा। आपको बहुत ही कूल काम और एकदम परफेक्ट आपको लगना है कि हमको अब यही करना, दिस इज माय वर्ल्ड नाउ। मतलब किसी भी अगर काम आपको पर ये सीखना है जी, अगर आपके अंदर क्यूरियोसिटी लाओगे, जो अर्जेंसी पहले था कि मतलब स्टूडेंट लाइफ में होता है ना अर्जेंसी कि किसी भी काम का लेट होना तो बहुत ज्यादा, तो वो निकाल देना है आपको। एक परफेक्ट ओवरव्यू रख के एकदम परफेक्ट उस पे कंसंट्रेशन करके सारे काम को कंप्लीट करना, यही एक मंत्र है, और सिविल इंजीनियर को तो और ज्यादा। मतलब किसी भी काम को धीरे और धैर्य से करना, मतलब आराम आराम से करना और टू उसमें बी वेरी इंटरेस्ट प्रिसाइज, होना। मतलब कि आपको अटेंशन रहना है और अर्जेंसी नहीं करना है किसी भी काम को। कंप्लीशन विद सेफ्टी, सबसे बड़ा ये भी है कि आपको सेफ्टी के साथ ही काम करा लेना, क्योंकि आपके अंडर में वर्कर्स हैं, लेबर्स हैं, तो उनको सेफ्टी को देखते हुए काम कराना, नहीं तो जितने का आप कंपनी को फायदा नहीं दोगे उतना का आप कंपनी को नुकसान करा दोगे। आई एग्री सर। मतलब जो भी काम है बहुत आराम से करो, बहुत शांति से करो और उसके अंदर आपको इंटरेस्ट होना चाहिए, आप तभी कर सकते हाँ हो, बिना जी, इंटरेस्ट ये के आप इनिशियल, नहीं कर सकते हो। ये सबसे ज्यादा इनिशियल चैलेंजेस मिलते हैं, मतलब चैलेंजेस हैं किसी भी सिविल इंजीनियर को, मेरे को क्या, सबको, सारे एग्री करेंगे। जिसमें इंटरेस्ट ही नहीं होगा उस चीज को करने में मजा ही नहीं आएगा फिर। सही बात है। आप कैसे भी आपने कंप्लीट किया हो, लेकिन आप अगर आप फील्ड में आ गए हो तो सीख लो, सीख लो, उसके बाद फिर तो आगे बहुत जबरदस्त फ्यूचर है। ओके सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज व्हाट आर योर बिगेस्ट अकम्प्लिशमेंट्स? सॉरी, बिगेस्ट अकम्प्लिशमेंट्स, व्हाट आर योर बिगेस्ट अकम्प्लिशमेंट्स? व्हाट आई गेट बिगेस्ट, या लाइक व्हाट आर योर ओके, अचीवमेंट्स? यही, यस, अचीवमेंट यही है कि मैंने मैंने सबसे पहले तो अचीवमेंट ये था कि हम मैंने डिग्री ली, वो एक सबसे पहले अचीवमेंट था। उसके बाद सबसे जबरदस्त अचीवमेंट ये था कि मैं मुंबई में मैंने जो 3 साल काम किया और उसके बाद मुझे फील हुआ कि चलो कुछ तो मैंने अचीव किया है। वो जो अर्जेंसी थी मेरे अंदर की, जो पहले मैंने क्वेश्चंस पे आपका डिस्कशन हुआ हमारा, तो वो अर्जेंसी मेरे बहुत ज्यादा थी, वो ओके खत्म हुआ। और उसके बाद अब आप ये बिलीव नहीं कर सकते कि मैं, हमारा प्रोजेक्ट में 4 प्रोजेक्ट हमारा चल रहा है, एक एक विला बनवा रहा हूँ बाय द गॉड ऑफ ग्रेस ऑफ गॉड वो है, तो और 4 प्रोजेक्ट, एक स्विमिंग पूल का प्रोजेक्ट अभी नया हम लोगों ने स्टार्ट किया है, तो वो इस तरह से यही अचीवमेंट है मेरा। और ये अचीवमेंट शुरू में इनिशियली मतलब नॉर्मल बिल्डिंग्स बना रहा था, घर का 1 एक फ्लोर का, ग्राउंड फ्लोर का या 2 फ्लोर का, लेकिन अभी जब से MSP मैंने किया प्रो ट्रेनिंग से, उसके बाद जो हमारा जो 1 2 फ्लोर का बिल्डिंग बनाया वो काफी जबरदस्त रहा। उसमें मैंने खुद का उसको एकदम से ट्रैक व्रैक में डाल के सारा किया, तो वो एकदम टाइम से पहले ही कंप्लीट हुआ। उस वजह से मैंने किसी भी तरह से लग के एक मतलब सेमी गवर्नमेंट कह लो, इस तरह का काम मैंने, मतलब एक होता है पेटी कॉन्ट्रैक्टर ना, उनको मैंने अपना काम दिखाया, तो वो काफी ज्यादा इंस्पायर हुए मैं हमारे काम से, तो फिर थोड़ा सा मेहनत हुआ उनको इंस्पायरिंग करने के लिए, उसके बाद वो काम मुझे मिला एक अच्छा विला का, तो वो एक, तो ये सब अचीवमेंट ही है ना, तो ये अचीवमेंट आप लोगों के बिना नहीं हो सकता था, ये तो मैं कहूंगा हमेशा। और कभी ऐसा एक सेशन करा दो जिसमें हमारे दोनों सर हो, आप लोगों की पूरी टीम हो, जिसमें, वो काफी बेटर रहेगा श्योर मेरे लिए। श्योर सर, विल ट्राई टू हैव दैट सेशन वेरी सून एंड जितने भी हमारे पास आउट से अब लर्नर्स आप अचीवमेंट में ये, यस, थैंक्स अ लॉट, जैसे आप यही सोच लो कि अचीवमेंट ऐसा है कि आई स्टार्टेड एज अ सिविल इंजीनियर एंड देन आई एम द ओनर ऑफ माय ओन कंपनी, आदर इट इज अ स्मॉल बट इट विल बी वेरी गुड फॉर मी इन द फ्यूचर। श्योर तो सर। छोटा है,
यस छोटा है लेकिन फिर भी अब है ना कि खुद भी काम करना, वही बताया ना मैंने, आई एम द ओनर, आई एम द लेबर, आई एम द मेसन, आई एम द प्लानिंग इंजीनियर, ऑल द थिंग्स, सो वेरी गुड वेरी गुड वेरी हार्ट वार्मिंग फ्रॉम मी दैट प्रो ट्रेनी हैज डूइंग एट द वेरी इमेंस कॉस्ट. आई एवरीवन शुड ट्राई वंस. Yeah, sir. Okay, so like, what kind of personality traits do you believe a civil engineer should have? सबसे पहले तो कम्युनिकेशन स्किल्स, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, नॉट फॉर दी ओनली फॉर द सिविल इंजीनियर्स, फॉर एवरी एवरी वर्किंग पर्सनालिटी द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इज कम्युनिकेशन स्किल. Yes, sir. देन यू हैव टू बी लिटिल क्रिएटिव ऑल्सो, आई थिंक सो. देन क्रिटिकल थिंकिंग मस्ट बी वेरी इंपॉर्टेंट. And apart from all the technical knowledge is very important. So वही है कि आप स्टार्टिंग में आपने जो भी थ्योरिटिकल पढ़ा वो आप गए तो सीखने का क्यूरियोसिटी रखो, तब जानोगे कि ये टेक्निकल ऐसा होता है. अगर आपको लैपिंग पता ही नहीं है तो आप लैपिंग दिलाओगे कैसे? मान लो आपने वहां पढ़ा नहीं, मतलब किसी वजह से आपको मिस हो गया, लेकिन वो आपको अभी जैसे मैंने 5 in 1 का आप लोगों के यहाँ से कोर्स किया, तो बहुत सारे ऐसे डिस्कशन होते थे जो कि मतलब उस कोर्स से बाहर ही थे. अनुदेश सर थे और भी जितने भी इसमें ऐड थे स्टूडेंट्स, वो मतलब उसके अलावा भी इतना अच्छा अच्छा टॉपिक्स पे बात होते थे कि लगता था कि ये मतलब पहले क्यों नहीं, स्टूडेंट लाइफ में क्यों नहीं मिले, मतलब ये होता था. कुछ स्टूडेंट ने ये भी बोला कि सर आप लोग पहले क्यों नहीं मिले, मतलब ऐसा होता है, वो भी मेरे अंदर भी ऐसा होता है कि पहले क्यों नहीं मिले. तो ये मतलब टेक्निकल नॉलेज एक हो गया, और प्लस आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी, मुझे लगता है कि मेरे अंदर लीडरशिप क्वालिटी थी नहीं, लेकिन जैसे आप जानोगे ज्यादा तो लीडरशिप क्वालिटी आ जाएगी. तो वो मैंने साइट पे काम करके भी सीखा, प्लस जो भी टेक्निकल और प्लस जो भी छोटे छोटे पॉइंट्स थे वो प्रो ट्रेनी से मैंने क्लियर किए, उसके बाद लगा कि मेरे अंदर धीरे धीरे लीडरशिप क्वालिटी आ रही है. अभी आपको मेरे द वे आई एम टॉकिंग टू यू दैट यू फील, यू मस्ट बी फील दैट आई हैव अ गुड लीडरशिप क्वालिटी नाउ. तो ऐसा लगता है, मतलब मैं किसी को भी आराम से कन्विंस कर सकता हूँ, किसी को भी आराम से काम में, मतलब उसको अगर दिल किसी का दिल मेरा लेबर का, तो मतलब ये है एक. तो एक लास्ट है, अपार्ट फ्रॉम ऑल लीडरशिप क्वालिटी एवरी सिविल इंजीनियर और एवरी पर्सन हु आर वर्किंग हैव टू बी. That person should have mostly like communication skills is important in any field, like except engineering, हर फील्ड में कम्युनिकेशन स्किल्स होना तो जरूरी है, क्योंकि फर्स्ट थिंग जो देखते हैं वो यस वेरी इंपॉर्टेंट. कम्युनिकेशन स्किल्स ही होते हैं, कि आप कैसे बात करो किसी से, आपका वे ऑफ टॉकिंग क्या है, आपका पर्सनालिटी क्या यस है, तो वो चीज तो हर एक जी फील्ड में इम्पोर्टेंट है. ओके, सो सर, माय यस नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, व्हाट आर द बिगेस्ट चैलेंजेस दैट यू बिलीव अ सिविल इंजीनियर फेस? बिगेस्ट चैलेंजेस यही है कि अभी नए नए टेक्नोलॉजीज आ रहे हैं, तो उसमें और इन्वेस्टमेंट को बैलेंस करने में, द बैलेंस बिटवीन इन्वेस्टमेंट इन न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर एंड द कॉस्ट मेंटेनिंग, ये काफी इंपॉर्टेंट है. मतलब कि अगर मान लीजिए एक काम का काम हो रहा है, मतलब एक आप स्लैब देख लीजिए, स्लैब कास्टिंग है, तो स्लैब कास्टिंग को आप आराम से लेबर से अगर करा सकते हो, तो वो उसमें आप एक बड़ा मतलब मशीनरी का जरूरत नहीं है, तो आप मशीनरी लाके एक्स्ट्रा कॉस्ट को बचा सकते हो. लेबर से अगर हम करा ही रहे हैं, मान लो ग्राउंड फ्लोर का कास्टिंग है, तो वो वही आजकल के चैलेंजेस है कि डे बाय डे टेक्नोलॉजीज बढ़ रही हैं, और उसको उसको और कॉस्ट मेंटेनिंग किस तरह से करना है, उसको यूज कैसे करना है, उसको मेंटेन आपस में, प्लस जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना उसका उसका जो एक मेंटेनिंग रेगुलर उसका एक्स्ट्रा चार्जेस दे के मेंटेनिंग, तो वो काफी बड़ा चैलेंजेस है आज के डेट में, वो हम लोग भी फेस कर रहे हैं. एक और बड़ी कंपनी वाले तो छोड़ दीजिए, वो तो अलग चीज है. छोटा मतलब
डे बाय डे यही देखने को मिल रहा है, सॉरी। तो वो ऐसा है कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इधर नया नया जो इक्विपमेंट, नए नए जो इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहे हैं, बड़े प्लस इक्विपमेंट एक से एक आ रहे हैं, तो उसको और उसको कॉस्ट मेंटेनिंग, ये काफी बड़ा चैलेंजेस है। बेसिकली डे बाय डे जो टेक्नोलॉजीज हैं वो इम्प्रूव हो रही हैं, और भी इक्विपमेंट्स आ रहे हैं, नए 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 चेंजेस हो रहे हैं, लाइक डेली बेसिस पे ही हो रहे हैं अब तो. स्ट्रक्चर डिजाइनिंग में काफी चेंजेस हो रहे हैं, तो उसमें आप किसी चीज को काफी आराम से 2 घंटे में कर ले रहे हो, उसका दिन भर मतलब पूरे 7 दिन 8 दिन का काम को क्यों करोगे इस तरह का। या सर, लाइक सर, व्हाट डू यू बिलीव शुड बी द नंबर वन प्रायोरिटी फॉर अ सिविल इंजीनियर? नंबर 1 प्रायोरिटी तो यही है कि एनवायरमेंट को बचाना सबसे बड़ा। मैं तो इसके लिए बहुत ही मतलब इसके प्रति एक तरह से काफी सचेत हूँ। आई एम वेरी कीप इट एट प्रायोरिटी लेवल के, क्योंकि देख लीजिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा तो एनवायरमेंट को कहीं ना कहीं हम लोग एक तरह इफेक्ट से तो करते नुकसान ही नहीं, हैं. इफेक्ट ही कर रहे हैं सिंपल। तो ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट प्रायोरिटी होना चाहिए किसी भी सिविल इंजीनियर को कि क्रिएटिव एंड इम्प्रूव टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट विच वी लिव। ये सबसे इम्पोर्टेंट होना चाहिए कि अगर आप ऐसे जगह पे आप मतलब लेबर आपके पास है, सब कुछ आपके पास है, तो एक इनिशिएट करने में क्या जाता है, ये सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखना चाहिए सिविल इंजीनियर्स को। फिर सेकंड प्रायोरिटी ये है कि अब अपने वर्क के ऊपर आओगे तो वो सबसे बड़ा प्रायोरिटी है कि किसी भी वर्क को टाइम पे आप क्लियर करो। टाइम शुड बी एट द बेस्ट प्रायोरिटी यू कैन से, मतलब सबसे ऊपर प्रायोरिटी पे टाइम को दो, क्योंकि प्रोजेक्ट प्लानिंग जो कर किए हुए है, जो भी करता है प्लानिंग इंजीनियर है, वो जानता है कि टाइम का कितना। तो जैसे ही आप टाइम से पीछे हुए, प्लानिंग इंजीनियर मैंने कर रखा है, तो जैसे ही आपने टाइम से पीछे हुए वैसे ही आपका लेबर बढ़ना चालू हो जाएगा। लेबर बढ़ा तो कॉस्ट बढ़ा, कॉस्ट बढ़ा तो आपका फिर पूरा प्रोजेक्ट पे असर पड़ेगा। या तो सर, ये वो तो सबसे पड़ता इम्पोर्टेंट है। ही है कि टाइम इज द बिगेस्ट यस थिंग, क्योंकि अगर टाइम चला गया तो वो यस वापस नहीं आएगा एक बारी. हाँ नहीं, और सिविल इंजीनियरिंग में खास करके है कि टाइम पे आप काम कर लोगे। वही मैंने शुरू में भी बताया था, किसी भी सिविल इंजीनियर को सबसे इम्पोर्टेंट कि वो आपको जो काम मिले वो प्रोजेक्ट के कंप्लायंस शुड बी वेरी एट द बेस्ट प्रायोरिटी आपको रखना है। वो तो है सर. लाइक सो माई नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, हाउ डू यू मेंटेन अ सेफ वर्क एनवायरनमेंट? सेफ वर्क एनवायरनमेंट मेंटेन करने के लिए वही है कि आपको मतलब एक आप जो रखे हुए हो पर्सनल, मतलब जो भी काम पे सुपरवाइजर्स हैं या जो भी हैं, उनको आपको लेबर्स को या मैसन को जो भी हैं उनको मतलब क्वालिटी क्वालिटी और क्वांटिटी तो एक चीज है ही, लेकिन आपको उसमें काफी ज्यादा मतलब उसको क्या कहते हैं आप, यू कैन से कि आप सेफ्टी के साथ काम कराएं, सेफ्टी के साथ मतलब सेफ्टी मैनेजमेंट इज वेरी बिग। तो मैं इनिशियली प्रोजेक्ट पे साइट पे यही कराता हूँ कि कम से कम सेफ्टी, मैक्सिमम सेफ्टी आपको यू शुड फॉलो। और एक अलग से मैंने बंदर दे रखा है कि आपको पूरा सेफ्टी देखना है। सेफ्टी मीन्स मतलब आप लेबर्स के भी वर्कर्स के भी सेफ्टी देखें, प्लस जो भी मटेरियल्स हैं उसकी भी सेफ्टी इंश्योर करें कि वो एटमोस्ट मतलब अच्छे से प्लेस्ड रहे, कि जिसके वजह से हमारा जो क्वालिटी जो बन रहा है जो ये है वो भी सही रहे। ओके, दैट्स ग्रेट सर. मतलब जितने भी लेबर्स हैं, जो भी आपके वर्कर्स हैं, उनका ध्यान रखना इज योर मेजर प्रायोरिटी, एंड हाइजीन होना चाहिए, लाइक कंडीशन शुड बी यस गुड, यस गुड वर्क एनवायरनमेंट एंड प्लेस. गुड। एंड मतलब लोग बहुत सारे पहले पहले ये ध्यान देंगे कि मेरे लेबर्स की सेफ्टी है कि नहीं, प्लस मटेरियल की भी सेफ्टी है ना। अब कैसा मटेरियल आप जैसे आप यूज करा. अब आपको
रिइंफोर्समेंट को यूज करना है, ऊपर रख के इतना लेवल ग्राउंड के इतना लेवल पर रख के करना है, और वो आप जमीन पे ऐसे छोड़े हुए क्रोजन हो रहा है तो वो सब का भी देखना है। सीमेंट है तो सीमेंट आपको, सीमेंट भी आप मॉइस्चर में है तो वो सब भी देखना है ना। कंक्रीट एक्स्ट्रा नहीं बनाइए जिसको कंक्रीट का एक्स्ट्रा हो जाए, वो बाद में यूज हो, जिसकी वर्कबिलिटी कम हो जाए, इस टाइप से। हाँ जी, हाँ जी सर, वो भी एक पार्ट है कि जो आप मटेरियल यूज कर रहे हो वो ज्यादा लॉन्ग रन तक चले। ओके यस यस सर, आई एम डन विद द क्वेश्चंस एंड नाउ विल हैव अ शॉर्ट रैपिड फायर राउंड फॉर द सम फनी क्वेश्चंस एंड यू हैव टू गिव द आंसर्स इन अ फ्यू सेकेंड्स। ओके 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 या सो लेट्स स्टार्ट विद दैट। सो माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, इफ यू रोट अ बुक अबाउट योर करियर सो फार, व्हाट वुड यू टाइटल इट? सॉरी, योर वॉइस इज नॉट ओके, ऑडिबल। इफ यू रोट अ बुक अबाउट योर करियर सो फार, व्हाट वुड यू टाइटल इट एंड व्हाई? आई रोट अ बुक एंड द टाइटल या लाइक अ बुक ऑन योर करियर। करियर लीडरशिप, इट विल बी टाइटल एज लीडरशिप एंड व्हाई? एंड फ्रॉम जीरो टू हीरो। Because I was nothing when I done my BTech, या then slowly slowly I got the leadership and now I am able to drive myself to everyone and everyone listen my everything. So this is because I to put it as a leadership, its title. ओके, हाउ वुड यू डिस्क्राइब योर सेल्फ इन वन वर्ड? Hardworking. ओके एंड व्हाई? Because from initial to today, what I am due to hard working. ओके, व्हाट्स द वेरी फर्स्ट जॉब यू हैड एंड व्हाट डिड यू लर्न फ्रॉम द एक्सपीरियंस? Very first work I got as a civil supervisor, and I learned you have to come out from your comfort zone. ओके, सो इफ एनी सुपर पावर वुड यू चूज फॉर योर सेल्फ, लाइक व्हाट विल यू चूज? सुपर पावर, या सुपर पावर, माय कंपनी विल द नंबर वन कंपनी ओके, ऑफ दैट्स ग्रेट इंडिया। सर, आई एम डन विद माय क्वेश्चंस नाउ। ओके, थैंक यू सर फॉर टेकिंग आउट टाइम एंड फॉर जॉइनिंग द सेशन एंड शेयरिंग योर थैंक यू जर्नी। राशि, इट वाज रियली ग्रेट माय टू प्लेजर। हैव यू ऑन बोर्ड। थैंक यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग द सेशन। वी विल बी सुपर बैक विद अनदर सेशन सून। कीप फॉलोइंग अस ऑन यूट्यूब, इंस्टाग्राम एंड लिंक्डइन फॉर मोर अपडेट्स। हैव अ ग्रेट डे अहेड। थैंक यू सर। थैंक यू राशि। या वेलकम सर, यू कैन लीव।